वाला में तो वाइजर में कुछ देख के पूरा चार्ज हो गया। ये चेकआउट करो तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल मिस्टर ट्विन स्पार्क। सो गाइस आज ये चेकआउट करो भाई लाइन अप। ये रहा भाई अमन भैया का होंडा सिटी और इधर पे Z900। जिसको पता है पुराने सब्सक्राइबर लोग को, ये भी अपना एक ड्रीम था एक टाइम पे, पर अभी ड्रीम कुछ चेंजेस है ZX10R वगैरह और ऐसा कुछ उसका लुक लग रहा है अभी। और इधर पे अपनी फ्लैश भाई चला रहा अभी बाइक। तो अभी यहाँ से निकलते फायर अप करते हैं इसका बाइक को अभी और चलते हैं। थोड़ा लाइट में आपको दिखाएंगे कावासाकी। मतलब भाई इसका नेचर कुछ अलग ही है भाई, क्या बोलूँ आप लोग को। Five minutes later. तो अभी गाइस यहाँ पर एक थंबनेल ले लेते हैं दोनों बाइक के साथ, फिर निकलते हैं एक छोटी सी राइड पे। सो गाइस अभी यहाँ से निकल रहे अमन भैया को बाय करके। अमन भैया निकलते एकदम मस्त। चाय कैसा लगा? चाय हेवी लगा। ये भाई बना, आप बोले आप बनाए। मेन हाथ इसका है। बढ़िया चाय था एकदम। आने अमन भैया। ओ भाई साहब फर्स्ट एंड फील चला के बहुत ही स्मूथ लग रहा है बाइक। और गाइस ये बाइक मेरे एक फ्रेंड का है जो कि भाई इंस्टाग्राम में मेरा दोस्त बना था। मेरा RC 390 लेके और मैं इसका अभी Z900 चला रहा हूँ। तो अभी यहाँ से तो आराम से थोड़ा चलाते हैं, गाड़ी का फील लेते लेते। गाइस दिस बाइक बिलोंग्स टू हिम। इस भाई का बाइक है। तो अभी चल रहे फिलहाल तो भाई चलो हल्का टानते हैं बाइक को। रिएक्शंस तगड़े आने वाले हैं गाइस। यहाँ एक एम्प्टी स्ट्रेच मिलने वाला है, तो थोड़ा सा बूम बूम करने वाले हैं गाड़ी के साथ गाइस। और यहाँ पर रिएक्शन चेकआउट करना। भाई साहब पावर। अंडरपास गाइस, अंडरपास लेते हैं अभी यहाँ पर। भाई साहब आपने खींचा चेकआउट किया, क्या तगड़ा खींचा था भाई। भाई साहब वीडियो में कुछ बोल नहीं पा रहा हूँ बेसिक, क्योंकि बाइक में पूरा कंसंट्रेट है मेरा, क्योंकि भाई का बाइक है मेरा बाइक नहीं है। सो उसको थोड़ा प्यार से चला रहे हैं हम, प्यार से थोड़ा मोड़ा, प्यार से थोड़ा भगा भी ले रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा सिग्नल आ गया भाई। और मेरा बाइक का लुक भी क्या मस्त लग रहा है गाइस। भाई साहब थोड़ा बच के चलाना पड़ेगा। भाई का बाइक में एग्जॉस्ट लगा हुआ है लियो विंस का, तो साउंड भाई बहुत ही तगड़ा कर रहा है। यहाँ पर थोड़ा गैपिंग करते हैं भाई 900 लेके।
भाई फील, नेक्स्ट लेवल फील है गाइस। माय आवाज बहुत दिन का बाद चला है सुपर बाइक भाई। अभी मेरा बाइक का तारीफ कर रहा है Z900 रख के भी। आरसी का पावर अलग है। भाई तो आरसी का लंच है ना, एक पूरा भाई साहब क्या बोलूं भाई। क्या बोलते हो गाइस, गैपिंग देखना चाहते हो Z900 पे? वाइजर में कुछ ओ भाई साहब पावर व्हीली हो रहा है भाई पूरा तगड़ा वाला। बहुत ज्यादा सैंड स्टॉर्म आ रहा है। ये क्या आ गया था भाई रास्ते में? भाई आराम से चला ले भाई। ये भाई सुपर बाइक देख के पूरा चार्ज हो गया। ये चेकआउट करो। मैं थोड़ा आराम से चला रहा भाई क्योंकि न्यूटन है बहुत ज़्यादा पुलिस पकड़ता है एग्जॉस्ट वगैरह के लिए बाइक। यहाँ पर भी थोड़ा जाम। तो भाई यहाँ से सीधा जाने बोल रहा है। सिग्नल लग गया, रुक जाते हैं भाई। BS6 ओ भाई साहब फील तो है भाई, फील तो है Z900 पे। A few moments later. फोन तो कर रहा है भाई पर Z900 में भाई मगन हो गया हो पूरा चलाने में इसको। अभी जाता भाई। भाई साहब पूरा अचानक से वो रिक्शा वाला बाइक तेरा ब्रेक फेल, ब्रेक पंप हो गया। अरे काका देखे चला बे तो जाम लग रहा भाई। रहने दे भाई, जाम लग रहा छोड़ दे। ये भाई अचानक से अरे भाई ठीक है रहने दे चल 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 देखे चलाओ काका टू। भाई साहब बैक फायर एंड द व्हीली, द पावर व्हीली भाई साहब क्या बोलूं। यहाँ पर थोड़ा फटाए क्यों गाड़ी क्या
यहाँ हल्का रैप मारते हैं भाई। पावर चेकआउट करो गाइस। लॉन्च कंट्रोल है क्या भाई इसमें? तो गाइस अभी भाई को बाइक हैंड ओवर कर देते हैं और चल जाते हैं अपने RC 390 पे। भाई का बाइक चला के भाई बहुत ज़्यादा मज़ा आया। भाई यहाँ पर ग्लव्स दे रहा है और लास्ट बार साउंड चेकअप करा देते हैं आपको लियो बेंज का। ये चेकआउट करो, ये थोड़ा अटक रहा है। अंकल बोल रहा आवाज, चल भाई चल। यहाँ पर बाइक स्विच हो गया है दोनों का। अभी मैं जा रहा हूँ अपना फ्लैश पे और भाई अपना Z900। भाई का नाम कुछ रखा है क्या? बाइक का नाम कुछ रखा है क्या? बीस्ट है भाई का चैनल, इंस्टाग्राम का नाम भी है शायद Z900 बीस्ट। और क्या? सिर्फ Z900। यहाँ पर ID मेंशन हो रहा होगा भाई का, और ज़रूर से फॉलो कर देना भाई को। भाई भी तगड़ा तगड़ा रील्स डालेगा, अभी डालता नहीं पर डालेगा। और मैं भाई को बोलूँगा व्लॉग भी बनाने के लिए, सप्ताह में एक बार तो चलेगा। चलो गाइस चलते हैं यहाँ से। A few moments later. भाई साहब पर 900 चला के भाई इस गाड़ी का पावर ही मुझे एकदम ना के बराबर लग रहा है। क्या बोलूं भाई, जब हाथ में हाई पावर आता है ना तो हर बाइक थोड़ा पावरफुल कम ही लगता है। और गाइस आपने भाई बंगाली वीडियो में बहुत ज़्यादा प्यार दिखाया, उसके लिए सबको भाई दिल से शुक्रिया। और ये वीडियो भाई मैंने हिंदी में डाला है। अगर तुम्हारे गाइस ভালো লেগেছে तो डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। और गाइस आज के राइडটা কেরম লাগলো Z900 बोलबे আমাকে। वीडियो के लिए बस इतना ही था। सिर्फ इट्स वाज अ नॉर्मल राइड और फिर हाइपर राइड ऑन Z900। आशा करता हूँ आपको भाई पसंद आया होगा वीडियो देख के। और मिलती किसी अगली वीडियो में। बाय बाय गाइस, पीस आउट, साइनिंग ऑफ, राइड सेफ।